एक बार एक पेड़ के नीचे कछुआ आराम कर रहा था। उसी पेड़ के ऊपर चिड़िया अपने बच्चों के साथ एक घोंसले में रहती थी। कछुआ चिड़िया के घोंसले को देखकर उसकी बहुत बुराई करता है। वो चिड़िया को कहता है कि तुमने ये कैसा घोंसला बनाया हुआ है जो इतने टूटे हुए तिनकों से बना है, ना बारिश में बच पाता है और ना ही धूप में। और मुझे देखो, मेरे पास मेरा शैल कवच है जो मेरा घर है। तो चिड़िया कहती है, मानती हूँ कि मेरा घर टूटे तिनकों से बना है, लेकिन मेरे घर में मेरे साथ मेरा पूरा परिवार रहता है, लेकिन तुम्हारे घर में तुम्हारे अलावा कोई नहीं रह सकता। धन्यवाद।